मैं डॉक्टर आरपी सिंह, होम्योपैथी चिकित्सक, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। यदि आपको किसी भी रोग से संबंधित कोई समस्या हो तो दिए गए नंबर पर निःशुल्क परामर्श हेतु कॉल अथवा व्हाट्सएप करें। आज मैं आपको श्वास खांसी रोगों के लक्षण अनुरूप दवा बताने जा रहा हूं। आप अंत तक पूरी वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनें। रोग के लक्षण: छाती में बेचैनी के कारण मानसिक उत्तेजना, वायु नली में खुजली और इसी कारण खांसी बहुत ज़्यादा मात्रा में, रसदार बलगम वायु नली भुज में जमा रहता है और आसानी से निकल नहीं पाता है। सुबह खांसी में बलगम कुछ मीठे स्वाद का रक्त मिश्रित निकलता है। चलते चलते अगर खड़ा हो जाए तो उसी समय खांसी पड़ जाती है। उपचार: एस्टेक्स फ्लूबिया टिलिस 1x 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम। रोग के लक्षण: तेज कर्कश खांसी, बहुत बलगम निकलना, बैठने पर कलेजे में कंपन। उपचार: एस्पेरेगस ऑफिसिनेलिस 6x 4 बूंद सुबह शाम। रोग के लक्षण: छाती में जलन, खुजलाने वाली सूखी खांसी। उपचार: एपियम ग्रेवोलेस 6x 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम। रोग के लक्षण: घाटी में सूजन या घाटी का बढ़ जाना, गले में कोंचने, डंक मारने जैसा दर्द, कठिन ढंग का श्वास कष्ट, श्वास नली में सूजन, दम घुटना, सूखी खांसी और आवाज फटना। उपचार: एपिस मेलिफिका क्यू 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम। रोग के लक्षण: गले में सिकुड़न और कैसा हुआ मालूम होना, श्वास कष्ट, दम्मा की तरह अकड़न वाली खांसी, छाती में धड़ाधड़ की आवाज, हत्या पिंड से होती है, हृदय का शूल, हृदय या पिंड के चौतरफा दर्द, सामान्य परिश्रम से कलेजा जोरों से धड़कना आरंभ हो जाना। उपचार: एलिम नाइट्रसम 3x 4 बूंद सुबह शाम। रोग के लक्षण: श्वास नली में लसदार बलगम एकत्रित होना, हृदपिंड में संकुचन का भाव और मृत्यु भय। उपचार: एगस्टुरा बेरा 30 4 बूंद दिन में 3 बार। धन्यवाद।